ये लो, लाखों की गोल्ड फेंक दिया इस सिक्का के बीच और तुम सब अपने लिए एक एक हथियार उठा लो। अगर गोल्ड नहीं आया तो जितना सिक्का आएगा उतना डॉलर दिया जाएगा। चलो, ये मेरे पास कौन सा हथियार, ये तो मुझे भी पता नहीं, लेकिन मैं इस हथियार से जरूर गोल्ड ले आऊंगी। चलो गोल्ड, आजा, धीरे धीरे उठाती हूँ। इसकी माँ की आंख मारूं, ये तो गिर गया। चलो सिक्का को ही गिन लेती हूँ। 1 2 3 84 85 86 सिक्का आया है पूरा। हाँ तो ये लो, $86 लिपस्टिक किन लेना। ऐसे तो लिपस्टिक भी नहीं होगा। चलो देखो मैं क्या लाया हूँ, ये है ताश का पत्ता। इससे तो चुटकी में वो गोल्ड निकाल लूंगी। अरे अरे, इसकी माँ की आंख, इसमें तो गोल्ड क्या एक ही सिक्का आया है। तो चलो बताओ मुझे कितना डॉलर दोगे एक सिक्का का? ये लो, मैं तुम्हें एक सिक्के के बदला $100 दे देता हूँ। चलो आखिरकार ताश के दाम तो निकल ही गया। चलो मैं तो इससे अच्छा ही लाया हूँ, ये तो थोड़ा बड़ा भी है। इस दुग्गी से तो मैं जरूर गोल्ड निकाल लूंगी। छुकाली, आजा आजा, चलो गोल्ड तो नहीं लेकिन सिक्का आया है इसको। अब गिनती हूँ। दो बोलने से पहले रुक जाऊँ? मगर क्यों लाडली, मैं क्यों नहीं गिन सकती हूँ? गिनने से पहले तुम ये तोहफे लेके चली जाओ। चलो मैं लाया हूँ ये पीला पेपर, इसमें गोल्ड क्या दुनिया जहान सब कुछ ले आऊंगी। चलो इसको पूरा आगे तक ले जाऊंगी, तब तक वो गोल्ड नहीं आएगा, तब तक मैं सिक्का उठाती रहूंगा। चल भरवी, तुम इतना देर तक नहीं खोज सकते हो। चलो सिक्के को गिनती हूँ। 1 2 3 500 18 500 19 500 20 सिक्का आया है पूरा। हाँ तो ये लो $520। अब मैं अलग लेवल से इसको रुक उठाऊंगी। जा बेटा, मुझे पता है तुम्हारे मोबाइल में जादू काम नहीं कर रहा है। जादू करने के लिए सबसे पहले इस लाइक वाले बटन को दबाना है, उसके बाद इस सब्सक्राइब वाले बटन को, फिर इस शेयर वाले ऑप्शन में जाकर व्हाट्सएप वाले बटन को दबाए रखना है। देखो बेटा, जादू हो गया। अगर विश्वास नहीं है तो एक बार करके देखो। देखो दोस्तों, इसमें लाखों की गोल्ड आ चुका है और सिक्का भी पूरा आ गया है।